दोस्तों आज हम बताएंगे अलार्मर का रिंगटोन जब बंद हो गया है तो 1 सेकंड के अंदर में अलार्मर का रिंगटोन कैसे आप चालू कर सकते हैं। चलते मोबाइल की स्क्रीन पर यहाँ पर ध्यान दे, यहाँ पर सेटिंग दिखा रहा है। सेटिंग पर मैंने क्लिक करते ध्यान दे, यहाँ बैक गए। फटाक से एक लाइक और एक सब्सक्राइब अभी कर दीजिए, क्योंकि मैंने अभी आपको अच्छे से बताऊंगा अलार्मर का रिंगटोन का आवाज़ कैसे बढ़ाया जाता है। यहाँ साउंड सेटिंग दिखाई दे रहा है, साउंड, इस पर क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ दिखाई दे रहा है वॉल्यूम, इस पर क्लिक करते हैं। सबसे नीचे में दिखाई दे रहा है अलार्मर सेटिंग, देखिए ऐसे बढ़ा लीजिएगा। देखिए रिंगटोन आवाज़ 15 बाय 15 कर लीजिएगा तो आपका रिंगटोन का आवाज़ बढ़ जाएगा। फटाक से एक लाइक और एक सब्सक्राइब अभी कर दीजिए।